अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अक्सर खेत में काम करते हुए जो हमारा ट्रैक्टर है वो उसका फ़ैन बेल्ट जो है वो बहुत ज़्यादा शोर करना शुरू कर देता है। जैसा कि आप ये सवाल में सुन रहे हैं कि ट्रैक्टर का जो फ़ैन बेल्ट है वो बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है। ऐसा इस वजह से होता है कि जब धूल मिट्टी और खाका वगैरह जब मुसलसल फ़ैन बेल्ट पे पड़ते रहते हैं तो उसकी जो चिकनाहट है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, और जो ही बेल्ट जो है वो खुश्क हो जाता है तो फिर वो शोर करना शुरू कर देता है, जो कि बहुत ज़्यादा अनकम्फर्टेबल शोर होता है। और उसको अगर हम बहुत ज़्यादा एक्सेलरेटर को बढ़ाते हैं, रेस ज़्यादा देते हैं, तो शोर भी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है। और फिर हम मजबूरन जो है कम रेस पे काम करते हैं, और ताकि अगर ज़्यादा रेस देंगे तो फिर ये शोर बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो इसको ख़त्म करने का जो आसान सा तरीका है वो मैं आपको बता देता हूँ। उससे जो है आपका शोर फ़ौरन 1 ही मिनट में ख़त्म हो जाएगा, और ये जो आपके लिए सर दर्द जो बन जाता है वो आप मुस्तकबिल में आपके लिए नहीं बनेगा। आपने क्या करना है कि आपने जो आम ग्रीस होती है, आम जो हमारे घरों में मौजूद होती है, वो ग्रीस गन से थोड़ी सी निकालनी है या डब्बे से। उसको निकालने के बाद ये जो फ़ैन ट्रैक्टर को बंद करना है, चलती हालत में जो है इसको नहीं लगाना। इसको थोड़ा सा ये पुरानी ग्रीस ना लगाएं, कोशिश करें कि नई ग्रीस हो। ठीक है, ये जब आप नई ग्रीस लगाएंगे तो जो इसका जो है काफ़ी फ़ायदा होता है। इससे फ़ैन बेल्ट की चिकनाहट वापस आ जाती है, और जो है ये बेल्ट टूटने का जो और जो इसके जो धागे होते हैं वो निकलने का जो ख़तरा है वो बिल्कुल टल जाता है। अगर ये फ़ैन बेल्ट यूँ ही आप इसको खुश्क चलाते रहेंगे तो जो इसके जो बाहर वाले धागे होते हैं वो निकलने का ख़तरा होता है। अगर वो धागे निकल जाएँ और वो जो है फिर काफ़ी नुकसान कर सकते हैं। एक तो फ़ैन बेल्ट टूट सकता है, और दूसरा अगर आपके ट्रैक्टर जो है वो पावर स्टीयरिंग है तो उसके जो पाइप हैं वो वहीं से ही गुजर रहे होते हैं, फिर ऊपर वो मुसलसल धागे जो है वो लगते रहते हैं, और जो पावर पाइप है वो फटने का काफ़ी हद तक जो है ख़तरा बढ़ जाता है। तो आप देख रहे हैं कि अब इसकी ट्रैक्टर की आवाज़ बिल्कुल स्मूथ हो गई है। तो दुआओं में याद रखिएगा। शुक्रिया जी, अल्लाह हाफ़िज़।